आप दीवार बनवा रहे हो तो ये काम कर सकते हो। आपके दीवार में एक पुरानी दीवार और नई दीवार दोनों में आपको अटैचमेंट बढ़ाना है, तो उसके लिए एक क्लिप लगा के आप दोनों में अटैचमेंट बढ़ा सकते हो। तो ये आपको 3-3 फीट पे करना है, और फिर आपके दीवार में मजबूती आ जाएगी, और दोनों मतलब जो पुरानी दीवार है और नई दीवार है दोनों में पकड़ अच्छे हो जाएगी। और अगर आप प्लास्टर करते हो तो ये छुप भी जाएगा, मतलब प्लास्टर होने के बाद ये दिखाई भी नहीं देगा। तो ऐसे आप कर सकते हो, ठीक है।